आज हम पढ़ेंगे आई साउंड वर्ड्स। आई का फोनिक साउंड ई होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आई साउंड वर्ड्स। बी आई जी बिग, बिग माने बड़ा। डब्ल्यू आई जी विग, विग माने बालों की टोपी। एफ आई जी फिग, फिग माने अंजीर। पी आई जी पिग, पिग माने सुअर। एस आई टी सिट, सिट माने बैठना। एफ आई टी फिट, फिट माने स्वस्थ। एच आई टी हिट, हिट माने मारना। पी आई टी पिट, पिट माने गड्ढा। टी आई एन टिन, टिन माने कनस्तर। बी आई एन बिन, बिन माने डिब्बा। डब्ल्यू आई एन विन, विन माने जीतना। एस आई एन सिन, सिन माने पाप। पी आई एन पिन, पिन माने आल पिन। एल आई पी लिप, लिप माने होंठ। टी आई पी टिप, टिप माने नोक। जेड आई पी जिप, जिप माने चेन। एफ आई एन फिन, फिन माने मछली का पर। एल आई डी लिड, लिड माने ढक्कन। बी आई बी बिब, बिब माने खाना खाने के लिए गले में पहने जाने वाला कपड़ा। के आई डी किड, किड माने बच्चा। एस आई एक्स सिक्स, सिक्स माने 6। बच्चों, पढ़ने में मजा आया ना? तो चलिए